हेलो एवरीवन। वेलकम टू हेमंत्रा। आज हम बात करेंगे दिल्ली हाई कोर्ट के टाइपिंग टेस्ट के बारे में। ये जो टेस्ट है वो 10 मिनट्स का होगा और इसमें जो स्पीड है वो 35 वर्ड पर मिनट की है। और 3% मिस्टेक इसमें अलाउड है, मतलब जितने भी वर्ड्स आप टाइप करेंगे उनके 3% हम मिस्टेक्स अलाउड हैं। अगर आप 350 वर्ड टाइप करते हैं 10 मिनट्स के अंदर तो 10 से 11 मिस्टेक्स आपको अलाउड है। इससे ज़्यादा मिस्टेक्स करने पे आपको फेल कर दिया जाएगा। तो मेरा सजेशन यही है कि हम डेली थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करें ताकि हमारी स्पीड और एक्यूरेसी दोनों इम्प्रूव हो और हम अपने दिल्ली हाई कोर्ट का टाइपिंग टेस्ट आराम से क्लियर कर लें। तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे हम डेली लाइव प्रैक्टिस सेशन कर रखेंगे। जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, तो प्लीज़ जल्दी ज्वाइन कीजिए। थैंक यू सो मच।